अस्सलाम वालेकुम भाईजान, तुहाडी मेहरबानी आखिरी वीडियो है, ये बर्दाश्त कर लो, कोई गलत कमेंट ना करना, ये तुहाडी बड़ी मेहरबानी होवेगी जी। नाजरीन, इस वक्त तुसीं वेखदे पै जे सानू लाइव रिपोर्ट सतलुज आउटफॉल हाजी हुकमदीन फिशिंग टूरनामेंट 12वां सालाना। अगरचे तुसी इहदी पूरा टूरनामेंट की कवरेज वेखनी होवे ते तुसी यूट्यूब चैनल नाजरीन 138 नूं विजिट कर सकते जे ते उत्थे पूरी टूरनामेंट की इंजॉयमेंट सारे क्लिप मौजूद होवंदे। ए सारियां छतरियां ते सारे अड्डे लगे ने। ये 106 बंदे टूरनामेंट च खेडदे पे ने। 3000 रुपये च आवन जावन का किराया सारी लोरी ने ते रोटी पानी गोश्त नाल उन्हां नूं मिलिया है। ते असां इत्थे सतलुज आउटफॉल साबू के पत्तन वसीम सजवार और यलमाद इम्तियाज़ के इलाके च इत्थे असां आए हाँ ते असां इत्थे इन्हां नूं कवरेज करने वास्ते आए हैं। आ टूरनामेंट लाहौर तो साडे मेहमान ने, ए नईम भट्टी साहब ने, इस वक्त ये ऑर्गेनाइज़र भी ने, टूरनामेंट का हिस्सा भी ने ते लेकिन आप खुद शिकारी भी ने, शिकार भी करते पे ने। तो ये सारा जड़ा ना टूरनामेंट तुहानू यूट्यूब पर मिल सकती है। ये सिर्फ फेसबुक पर तुहानू इतलाह दे रहे हैं भी किसी ने भी वेखना हो तो उत्थे वेख सकते। पानी के हवाले नाल तुहानू गल दस दईए, पानी जड़ा ना सतलुज का पिछे बिल्कुल डैड है। जड़ा हैड गंडा सिंह है डाउन साइड, अप साइड ते भी डैड है, डाउन साइड ते भी डैड है। सलाबी हवाले नाल तुहानू गुफ्तगू कर लीजिए। सलाबी हवाले नाल अगरचे सलाब जेड़ा लोगों को जरूरत सी भी सलाब आंदा पिया, किसान परेशान सी अपनियां जिमियां ते परेशानी और दाना इन्हों चढ़ गया मेरे हिसाब च ते वो परेशान सी। ना परेशानी अपनी ख़त्म कर लैन ते वो ऐसा वैसा पानी का कोई रेला नहीं आ रहा, बिल्कुल पानी डैड हो गया, मौसम भी खत्म हो गया। किसान अपनियां फसलां और अपना ध्यान करन पूरा। तो इधर भाई हरां नूं मछली लगी है। ये टूरनामेंट का हिस्सा है हाजी हुकमदीन फिशिंग टूरनामेंट दबालपुर बसीरपुर के इलाके च असां मौजूद हाँ। तो आ 1 किलो का मराख है, मराख मच्छी लगी है 1 किलो की। सारे रोटी पानी खाते पे ने, लंगर करते पे ने, बहुत अच्छा माहौल है। साडा दिल करदा असां जाइए ही ना, लेकिन वरकत की किल्लत की वजह शाम का वेला है तो ये मजबूरी है। तो इंशाअल्लाह ताला सवेरे इन्होंने मोटरसाइकिल इनाम देना है, सवेरे की तुहानू कवरेज सारी वहावां दे। तो इस हवाले नाल तुसी अपना ख्याल रखो। परसों वेखांगे, परसों तुहानू सारियां वीडियो भी वेखना और जिथे इनाम देना है। जिहड़ा मच्छी की टूरनामेंट जिते दा वो लाहौर इन्होंने टूरनामेंट का इनाम का एक कवरेज सैट बनावना है, जिथे एक शेड्यूल स्टेज लावनी है, जिथे मोटरसाइकिल रखते अपने मेहमाने खसूसी बुलाते वो इनाम तकसीम करने ने। तो उत्थे भी इंशाअल्लाह ताला असां जेहड़े ना मौके पर मौजूद होवांगे। सारी कवरेज जिहड़ा बंदा भी ये टूरनामेंट जिते दा ते वो सारा तुहानू वहावांगे। तुसी यूट्यूब चैनल नूं ना भुलना, इहनूं शेयर करो, लाइक करो, सबसक्राइब करो। तो यह भाई हरे नवे ने, तो ये नवे इस वजह तो ने, ये सुते रहे ने। तो भाई जी की हाल ने? अल्लाह का बड़ा शुक्र है। की गल तेनू कोई मच्छी लगी ही सौ गया है? लगे 2 दाने, लेकिन रात दे जाके असां सफर किया, थकावट हुई सी, अख लग गई। भाई हरियां नूं अख लग गई, अख लम्मी लगी, लेकिन तुहाडे तो पहलों ना तुहाडी अख लगन दे विच मिठू भाई वड्डी मछली फड़ चुके ने। मेरे सामने ही फड़ के लेके गए ने। उस तो बाद सुते जे 4 किलो का दाना फड़िया वे। हाँ जी, वो साडे सामने जी, जिंदाबाद तोलिया जी। जी। नाजरीन, तुसी